सुबह की पहली किरण जैसे ही मिट्टी के घरों की छतों पर फैलती है, पूरा गांव आहिस्ता आहिस्ता जागने लगता है। ठंडी हवा में मिट्टी की खुशबू खुल जाती है जो दिल को एक अजीब सा सुकून देती है। कहीं मुर्गे की बांग सुनाई देती है, कहीं दरवाजे खुलने की आवाज आती है और देखते ही देखते जिंदगी अपनी रफ्तार पकड़ने लगती है। आंगन के बीच जलते चूल्हे पर एक बड़ी देग रखी थी। लकड़ियों की आंच धीरे धीरे सुलग रही थी और उससे उठती खुशबू पूरे सहन में फैल रही थी। दो औरतें मुस्कुराते हुए खाना हिला रही थी। उनके चेहरों पर थकन कम और मोहब्बत ज्यादा थी। उनकी बातों में घर की फिक्र भी थी और हंसी भी, जैसे वो सिर्फ खाना नहीं बना रही थी बल्कि हर फर्द के लिए दुआएं भी पका रही थी। चारपाइयों पर बैठे बुजुर्ग अपनी दुनिया में मगन थे। हाथ में लड्डू की गोटियां, होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट, आंखों में बरसों का तजुर्बा। कभी कोई चाल चलता, कभी सब मिलकर कहकहा लगा देते। उनकी हंसी में सुकून था, जैसे वक्त ने यहाँ आकर अपनी रफ्तार कम कर दी हो। इधर मिट्टी के सहन में बच्चों की अपनी दुनिया आबाद थी। कोई किंचे खेल रहा था, कोई मिट्टी में लकीरें बना रहा था और कोई बस हंस रहा था। उनके कपड़े शायद सादा थे, मगर उनकी खुशियां बहुत कीमती थी। ना मोबाइल, ना वीडियो गेम, ना कोई शोर, सिर्फ खुली हवा, आजाद आसमान और बेफिक्र बचपन। घर के एक कोने में बंधी गायें और बकरियां भी उस सुबह का हिस्सा थी। कोई पानी पी रही थी, कोई आराम से बैठी जगाली कर रही थी। मुर्गियां दाना चुग रही थी। उस सारी रौनक में एक अजीब सा तवाज़ुन था, जैसे इंसान और फितरत एक साथ सांस ले रहे हों। इसी दौरान एक लड़की सर पर मटके उठाए आहिस्ता आहिस्ता चलती नजर आई। उसके कदम मजबूत थे और चेहरा पुरसुकून। उसके चलने में जल्दी नहीं थी, जैसे उसे मालूम हो कि असल जिंदगी जल्दी में नहीं बल्कि ठहराव में है। उसके पीछे मिट्टी का रास्ता था और सामने घर का आंगन, जहां उसकी अपनी दुनिया उसका इंतजार कर रही थी। ये गांव सिर्फ ईंटों और मिट्टी से नहीं बना, ये रिश्तों से बना है। यहाँ दरवाजे बंद कम होते हैं और दिल खुले ज्यादा। यहाँ कोई अकेला नहीं होता, खुशी हो या गम सब मिलकर बांट लेते हैं। शाम को यही सहन कहकहों से भर जाता है, रात को यही आसमान सितारों से जगमगाता है। ऐसा मंजर देखकर लगता है कि जिंदगी असल में इतनी मुश्किल नहीं जितनी हमने बना ली है। खुशी शायद इन्हीं सादा लम्हों में छुपी है, इन्हीं मिट्टी के घरों में, इन्हीं हंसियों में, इन्हीं लोगों में जो एक दूसरे के बगैर अधूरे हैं।